हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और मैंने बहुत सारी क्लिप्स शूट करके रखी है आप लोगों के लिए कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, बिकॉज़ बहुत टाइम से मेरे को बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला 2-3 दिनों से कुछ भी लाइक प्रॉपर पोस्ट करने के लिए। बट मैंने 2-3 दिन पहले इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाली थी कि मैंने दिव्यता को व्हीट पोरेज खिलाया था बिकॉज दिव्यता को कोल्ड कफ हो रहा था। तो उस चीज़ के लिए मैंने एक फ़ोटो डाली थी, एक बूमरैंग बनाया था व्हीट पोरेज में बनाते वक्त का। तो बहुत से मॉमीज़ का मेरे को मैसेज आया इंस्टाग्राम स्टोरी पे कि, और मैंने उसके स्क्रीनशॉट भी स्टोरीज़ में ऑलरेडी अपलोड किए, बिकॉज मैं जब ऐसे बोलती हूँ ना बहुत सारे मॉमीज़ ने, तो लोगों को ऐसा लगता है कि यार ये झूठ बोलती है, ये हर बार एक ही चीज़ बोलती है। तो इसलिए मैंने इस बार स्क्रीनशॉट लेके लिंक डाली थी व्हीट पोरेज की कि एग्जैक्टली किसको रेफ़र करना है, तो आप ये कर सकते हो। बिकॉज जो व्हीट पोरेज होता है ना, ये बच्चों को, बड़ों को जब भी कोल्ड कफ हो, थोड़ी हरारत लगे, फीवरिश लगे, तब आप ये दे सकते हो। एंड इट इज़ वेरी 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 इफ़ेक्टिव और बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। एक गरम गरम सिकाई भी हो जाती है। इट इज़ हैवी फॉर टू स्टमक फुल करने के लिए, बहुत हैवी चीज़ है एंड वेरी इजी टू डाइजेस्ट ऑल्सो। और रोटी सब्जी ऐसी चीज़ें भाती नहीं है जब बिल्कुल आप फेवरिश हो, तो आपको ये चीज़ बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। एंड मैं मेक श्योर करती हूँ कि शाम के टाइम पे, लाइक रात का जो लास्ट फीड रहता है ना दिव्यता का, एक डिनर के बाद वाला, उसमें मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उसको ये व्हीट पोरेज दूँ ताकि उसको वो एक हैवी भी लगे, अच्छे से वो रात में सो भी सके सुकून से। बिकॉज नई चीज़ अगर मैं खिलाऊंगी उसको तो हो सकता है बच्चा अनकंफर्टेबल हो, रात की नींद उसकी अच्छी ना हो। तो ये चीज़ के लिए मैं व्हीट पोरेज तो मतलब मान लो 1-1.5 साल से तो मैंने कंफर्म ये एक मेन्यू रखा ही है उसके लिए कि रात के टाइम पे मैं उसको ये खिलाती हूँ, चाहे मैं बाहर हूँ चाहे मैं एंड इट इज़ वेरी इजी टू प्रिपेयर। आपको बस जो आटा होता है ना, ये जो सिका आटा होता है ना, ये आपको साथ में रखना रहता है। लुक एट दिस सिका आटा, ये नॉर्मल गेहूं का आटा है जो बस गैस पे भुना हुआ है, कुछ भी नहीं डाला है, सूखा आटा है, बिल्कुल सूखा आटा। एंड यू कैन जस्ट कैरी दिस। एंड आपको नमक कहीं पे भी मिल जाएगा होटल में। पीसा जीरा जो होता है ना, लुक एट दिस, जो जीरा को भून के पाउडर बनाई जाती है, ये इसको पीसा जीरा बोला जाता है। तो ये आपको एक छोटे से डिब्बी में कैरी करना पड़ेगा एंड देन इट इज़ वेरी इजी टू प्रिपेयर। बस पीसा जीरा और आटा ले लो, उसमें टेस्ट के हिसाब से आप नमक डाल दो बिकॉज टेस्ट आना चाहिए। एंड देन सिंपली यू हैव टू ऐड वाटर। लुक एट दिस, सिंपली वाटर ऐड करना आपको और कुछ भी नहीं करना। इट इज़ वेरी इजी टू प्रिपेयर। बस एक पेस्ट बना लो, जब उसके सारे लम्स ख़त्म हो जाएंगे ना, फिर आपको गैस पे चढ़ाना है उसको, क्योंकि अगर आप लम्स के साथ उसको गैस पे चढ़ाओगे ना तो फिर आपके पूरे पोरेज में लम्स रहेंगे। तो पूरा ऐसे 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 सेक के मिला दो। एंड देन जब एक फाइन पेस्ट बन जाती है तो आप उसको गैस पे चढ़ा दो। वो जैसा जैसा बॉईल होगा ना वैसे वैसे वो गाढ़ा बनते जाएगा। आई शो यू, ये देखो जैसा जैसा वो बॉईल होगा ना वैसे वो गाढ़ा बनता जाएगा। इसकी डिटेल वीडियो मैंने जब दिव्यता को ये चीज़ इंट्रोड्यूस करी थी उसकी सॉलिड फीड में, तभी भी मैंने आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी शेयर करी है। मैंने लिंक भी उसको स्टोरी में ऑलरेडी डाल दी थी, तो आपको वहाँ पे भी मिल सकता है। अगर आपको कहीं पे भी नहीं मिलती है उसकी रील तो आप मेरे को डीएम कर देना, मैं आपको पर्सनल में वो भेज दूँगी। बट इट इज़ वेरी वेरी गुड। एंड कोल्ड कफ का अभी तो सीज़न ही चल रहा है, तो आप ये बच्चे को आराम से दोगे एंड आपको मज़ा आ जाएगा बच्चे को ये खिला के, एंड बच्चे को भी मज़ा आ जाएगा ये चीज़ खा के। तो एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ मैं आपको। हम अभी पचमढ़ी गए थे कुछ दिन पहले, तो मोनिका जो मेरी फ्रेंड मेरे साथ चली थी, तो उसके लड़की को कुछ खिलाना था। तो दिव्यता का लाइक हिमाया को, तो उसका टाइम हो गया था खाना खाने का एंड दिव्यता का भी ब्रेकफास्ट टाइम था।
तो मैं उसको नागली का पॉरेज खिला रही थी, लाइक सेम जैसे ये आटा दिखाया मैंने वैसे ही नागली का आटा होता है, रागी जिसको बोली जाती है, तो मैं उसका बनाने ही वाली थी। तो मैंने मोनिका को, अब जैसे मॉमी टॉक्स होते हैं, तो मैंने मोनिका को पूछा कि मोनिका तुम देती हो क्या उसको ये चीज़, तो शी सेड कि नहीं मैं नहीं देती हूँ, और मैंने कभी ट्राई भी नहीं किया उसको नागली का पॉरेज देने के लिए। तो आई सेड हर तुम ये चीज़ ट्राई करके देखो, हिमाया विल लव इट, बिकॉज बच्चे को वो जो नमकीन टेस्ट होता है ना, एक नमक एंड पीसा जीरा का, वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो शी वाज लाइक कि चलो अपन एक काम करते हैं, तुम अगर बनाने वाली हो ना तो तुम इसको टेस्ट कराना। तो मैंने बोला ओके। तो जब मैंने दिव्यता का बनाया एंड देन जब हिमाया को उसने खिलाया, तो हिमाया वॉज अमेज्ड एंड इवन मोनिका वॉज अमेज्ड कि ये चीज़ कितनी अच्छी है, एंड हिमाया इज़ लविंग इट। तो ये कितनी अच्छी चीज़ हो गई कि, और हेल्दी भी बहुत ज़्यादा है, ना इसमें फ्राइड है, ना इसमें ऑयल है, ना कोई चीज़ है, एंड सिंपली आपको बेबी को एक चीज़ दिमाग में रखनी रहती है कि मेरे बच्चे का पेट फुल हो जाए। तो ये चीज़, यही चीज़ कर सकती है, लाइक ये चीज़ बच्चे का पेट बहुत अच्छे से फुल कर सकती है एंड आपके बच्चे को हेल्दी भी रखेगी। तो आपको कोई चीज़ का टेंशन नहीं है, बिकॉज़ क्या होता है कि जब बच्चा कोल्ड कफ में होता है ना, तो वो खाना खाने के लिए बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ होता है, बहुत चिड़चिड़ करता है। तो ये चीज़ कैसी कि आप बिठा दो उसको एक जगह पे, स्पून से आप खुद फीड करो, बिकॉज़ ये बच्चा खुद के हाथ से खाना तो मुश्किल है अगर आप एक्सपेक्ट भी करो तो बच्चे को कभी आप ड्राई फ्रूट का पाउडर मिला के दे सकते हो, अगर आपको बहुत ज़्यादा हेल्दी उसको खिलाना है तो मखाना की पाउडर इसमें मिला के दे सकते हो, तो दैट इज़ योर चॉइस। तो ये चीज़ इतनी आपको अमेजिंग लगेगी, इतनी अमेजिंग लगेगी, आप ज़रूर ट्राई करना इस चीज़ को। सो दैट्स इट। मेरे को सेपरेट ब्लॉग बनाना पड़ा इस चीज़ के लिए। अब जो क्लिप है वो मैं इसके आगे ऐड कर दूंगी या फिर मैं उसके लिए सेपरेट ब्लॉग लगाऊंगी। सो दैट्स इट गाइज, एंड थैंक यू सो मच फॉर गिविंग सो मच लव ऑन इंस्टाग्राम। बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है दिव्यता के रील्स को, मेरे रील्स को। आई एम जस्ट लविंग इट एंड आई एम ओवरवेल्म्ड बाई लुकिंग एट इट। सो दैट्स इट फॉर टुडे। देखो मस्त बॉईल हो गया है, अच्छा बॉईल होगा, मस्त उसमें गाढ़ापन आ जाएगा एंड देन मैं फ्लेम बंद कर दूँगी। So that's it for today. Bye guys. Please like, share and subscribe my channel. Bye.